HP 640G2, इसमें हमने हार्ड डिस्क का इजाफा करना है। SSD इसमें लगी हुई M2 और हार्ड डिस्क में लग नहीं सकती यहाँ पे, क्योंकि इसमें M2 ने इसकी जगह घेर ली है। इसका हमारे पास अब आखिरी तरीका ये रह गया है कि हम इसके DVD की जगह पर, जहाँ पे ये DVD लगी हुई थी, इसमें DVD निकाल के इसमें हार्ड डिस्क का खांचा तो हमने इसमें से ये DVD तो खैर इसमें पहले भी नहीं थी, तो खाली इन्होंने जगह को फिल किया हुआ था, तो हम इस जगह को इस्तेमाल करेंगे हार्ड डिस्क लगाने के लिए। उसके लिए हमने एक अलग से एक माउंट ख़रीदा है, इसमें हमने हार्ड डिस्क को इस माउंट में फिट किया, स्क्रू टाइट कर देते हैं। अब ये हार्ड डिस्क हमारी तैयार है कि DVD की जगह पे इसको लगाया जा सकता है, और ये हम इसको यहाँ से बड़ा साइन लगा सकते हैं। लेकिन अभी देखें कि यहाँ पर शक्ल इसकी अजीब सी आ रही है, इस शक्ल को तो हम इसको छोड़ नहीं सकते, इसलिए हम इसका जो फ्रंट है वो भी इसमें से निकाल लेंगे। लॉक इसका पूरी तरह से फंसा हुआ है, इसको लॉक को तोड़ना भी नहीं है और निकाल भी देना है। थोड़ा सा ज़बरदस्ती करते हैं। ये हमने इसको साबुत निकाल दिया इसमें से। इसके साथ लगा दिया और माउंट बन गया। ये इसकी आउटर शेप जो है वो ओरिजिनल हो गई बिल्कुल। DVD के सॉकेट में फिट हो गया, इसको हम टाइट कर देते हैं और ये हमारा DVD रेडी हो गया है। और इसमें
आदेश लग चुकी है। हम इसको ज़रा टेस्ट कर लेते हैं कि ये ठीक लग गया है या नहीं। चला के देख लेते हैं। फ्रेश हो जाए तो ऑफ कर दें। डिस्क मैनेजमेंट में पर हम देखते हैं कि डिस्क हमारे पास एक से ज़ायद आ गए। जी हमारे पास एक से ज़ायद आ गई है हार्ड डिस्क और हम इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं। ये 500 GB की हार्ड ड्राइव थी और एलोकेटेड थी। हमने इसको एक नया सैम्पल वॉल्यूम बनाया और पूरे 500 GB का, और उसको हमने एक्सट्रैक्ट कर दी और उसको फॉर्मेट कर दिया साथ में। ये रेडी है। अब हम देखते हैं कि हार्ड ड्राइव यहाँ पर मेनू बार हुई या नहीं। दोनों ये अब मिलते हैं बात। ये देखें CD, ये न्यू वॉल्यूम 500 GB का यहाँ पर अपीयर हो गया और ये हमारा पूरी स्पेस में मौजूद है। पहले हमारे पास ई ड्राइव में जगह फुल हो रही थी और बाकी सबके हालात भी इतने अच्छे नहीं थे, तो अब हम इसमें से एक्स्ट्रा डेटा उठाकर इसमें कॉपी कर देंगे जिसमें बैकअप या आर्काइव है, तो हमारे पास ऑपरेटिंग के हार्ड ड्राइव में अच्छी खासी जगह मिल जाएगी। थैंक यू।